ये केमिकल कौन सा है? ये इसको गिरी बोलते हैं। हाँ ये जेल जेल हाँ जेल में गिरी था वो टाइप का है। देखो ना चिकना उसके हाथ लगे, हाथ खराब है चिकटा बना है। चलो बेटे लगाओ। ऊपर लगा मतलब पतला, नीचे लगाना था मोटा। ये खत्म जाने से आवाज आ रही थी। ऐसा तो जा उतार बेटा। बस इकडे केले। हमारे गली में भी होंगे ना गाड़ी आंटी। बहुत है। बेटा बेटा दोन्हीकडे करेल, पलीकडे पण अलीकडे पण का? हाँ और वो इकडे बघा, दवा थोड़ा है। तुम्ही व्हिडिओ मध्ये। दे बेटा क्या चढ़ोगे थोड़ा बता। कोणते भुसे बसवायचे ते